आज कारू की तबीयत थोड़ी डाउन है। उसे कफ हो रहा है और इस वजह से हल्का सा वीकनेस भी फील कर रहा है। यूजुअली वो एकदम काम और अपना टाइम एंजॉय करता है, लेकिन आज थोड़ा डल लग रहा है। जैसे हम कभी कभी सीजनल कफ या कोल्ड की वजह से वीक हो जाते हैं, वैसे ही पेट्स को भी कभी कभी ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। फिलहाल बस रेस्ट कर रहा है और हम उसका ध्यान रख रहे हैं। थोड़ी केयर और टाइम के बाद कारू फिर से अपनी नॉर्मल एनर्जी में आ जाएगा। कारू हमारे लिए सिर्फ एक पेट नहीं बल्कि फैमिली का हिस्सा है और उसकी छोटी सी हालत भी हमें कंसर्न कर देती है।